हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कैनवस आर्ट स्कूल। मैं संचिता। आज मैं फिर से आई हूँ एक नई ड्राइंग लेके। मैं आज आपको दिखाऊंगी ये वाला ड्राइंग। ये ड्राइंग मैं आज आपको ऑयल पेस्टल में दिखाऊंगी कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जाने से पहले एक बात, जो मेरे चैनल में नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, पूरा ट्यूटोरियल ज़रूर देखिए, स्किप मत कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का ड्राइंग।